फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे स्क्रीन मैग्नीफायर जो कि मोबाइल के लिए यूज़ होता है। तो ये मैंने स्नैपडील से ऑर्डर किया है, तो आज इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। तो आप देख सकते हो ये प्रोडक्ट है वो जो मैंने स्नैपडील से मंगाया है, और इसमें प्रॉब्लम हुआ है कि ये मुझे डिफेक्ट पीस मिला है। आप देख सकते हो यहाँ पे। तो अभी मुझे ये चेंज करना है। उसके पहले मैं इसे अनबॉक्स करूँगा और देखूँगा कि प्रोडक्ट कैसे है अंदर। अगर डिफेक्ट है तो मैं इसे रिटर्न कर दूँगा। तो चलो शुरू करते हैं आज का अनबॉक्सिंग। तो आप ये देख सकते हो, ये मैंने ऑर्डर किया है स्नैपडील से। तो अभी मैं इसे ओपन करता हूँ। ये डिफेक्ट था, तो मुझे देखना है इसके अंदर प्रोडक्ट जो है वो कैसा है। तो चलो इसे मैं कट करता हूँ। ये मुझे 266 रुपीज़ में मिला है। इसका एक्चुअल प्राइस 999 है, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो ये वो प्रोडक्ट यहाँ पे आप देख सकते हो, डैमेज हो चुका है पूरा। इसे सब कट कर लेता हूँ मैं। मैंने ये जो डिलीवरी बॉय था उसे बोला था कि ये वापस ले लो, तो उसने कहा कि ये स्नैपडील से जो भेजा है मैंने वही आपको डिलीवर किया है, तो आप ये रिटर्न कर दो। ओपन करके देख लेना, प्रोडक्ट अच्छा है तो, या डिफेक्ट है तो रिटर्न कर लेना। तो ये वो मोबाइल फ़ोन वीडियो एम्पलीफायर। तो अभी मैं इसे ओपन करता हूँ। तो ये प्रोडक्ट आप देख सकते हो, इसका हालत क्या हो चुका है। पूरा प्रोडक्ट ये बहुत ही ख़राब है, आप देख सकते हो। ऐसा लग रहा है ये यूज्ड प्रोडक्ट है। देखो ये पूरा निकल के आया है। इसे ऐसा रख के ये ऐसा यूज़ होएगा। तो मैं अभी इसमें आपको एक मोबाइल दिखाता हूँ कि कैसे ये चलता है। इसमें ये मोबाइल जो है इसमें लगा के आपको दिखाऊंगा। ये ऐसे जो फ्लैप है, तो ये मोबाइल ऐसा आएगा। तो मैं एक पे भी वीडियो लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हो, इसे ऐसा रखना है और आप यहाँ से देख सकते हो। अब इसका ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो, फिर आपको और क्लियर दिखेगा। अब इसका ब्राइटनेस बढ़ाने के बाद आप क्लियरिटी देख सकते हो, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, लेकिन मुझे डैमेज प्रोडक्ट मिला है, तो इसीलिए मैं इसे रिटर्न कर दूंगा वापस। तो मुझे कैंसिलेशन का जो प्रोसेस है वो करना पड़ेगा, तो मैं कर दूंगा वो। तो अगर आपको भी लेना है तो आप इसे परचेस लिंक में डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से देख लेना। तो आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।